अस्सलाम वालेकुम वीवर, सबसे पहले तो यार बहुत ज़्यादा माज़रत, काफ़ी दिनों से मैं सिर्फ प्रोमो अपलोड कर रही हूँ, तबीयत बहुत ज़्यादा खराब थी इस वजह से। चलिए जी चलते हैं रेसिपी की तरफ। तो आज की रेसिपी बहुत ही ज़बरदस्त मैंने बनाई है। आज मैंने वेजिटेबल और चिकन से सैंडविच बनाए हैं। मैंने चिकन को अलग से बॉयल नहीं की थी, घर में जो सालन था उसी से मैंने एक बोटी ले ली और वहीं से एक आलू ले लिया। इस सारी सब्जियों को चॉप कर लें, बिल्कुल फाइन चॉप कर लें। इसके अंदर थोड़ा सा मायोनीज़ 2 चम्मच, 1 चम्मच केचप मिला के मिक्स करें और आप अच्छी तरीके से जो इसमें जो आलू था वो मैंने मिक्स कर दिया था, ठीक है, बाइंडिंग के लिए। अच्छे से आपने जो है स्लाइस में लगाना है, इसके ऊपर चिकन डालें। आप चाहें तो चीज़ ऐड कर सकती हैं, चाहे तो विदाउट चीज़ आप यूज़ कर सकती हैं, जैसे आपको अच्छा लगे। इसमें आप अपनी मर्ज़ी की बहुत सारी और भी सब्जियाँ ऐड कर सकती हैं, जिस तरीके से मैंने चॉप किया था आप चॉप कर सकते हैं। बॉयल एग आप डाल सकती हैं इसके अंदर और अपने बच्चों को लंच में बना के दें। यकीन करें कि बच्चों के जो फ्रेंड्स हैं ना, उनकी मम्मी आपके पास कॉल आना शुरू हो जाएगा इसकी रेसिपी के लिए। मगर आपने रेसिपी नहीं देनी, मेरे चैनल का लिंक देना है। जो लोग डाइट करते हैं उनके लिए बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन है। आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें, छोटा सा कमेंट कर दें।